बिल्ली शहद खाने जंगल में जाती है। वो मधुमक्खियों की रानी से पूछती है, क्या मैं थोड़ा सा शहद खा लूं? वो बोलती है, थोड़ा सा ही खाना बिल्ली। बिल्ली को वो बताती है, यहाँ से निकालना। लेकिन बिल्ली क्या करती है, थोड़ा सा शहद चखती है। जब उसको मज़ेदार लगता है तो वो सारा ही उठा लेती है। सारा शहद उठाकर जाने लगती है। सारी मक्खियाँ निकलकर उसके पीछे पड़ जाती हैं और बिल्ली को इतना काटती हैं कि बिल्ली रोना शुरू कर देती है। कोई जगह नहीं छोड़ती बिल्ली को, हर जगह से वो काटती हैं और बाद में वो भागती है, लेकिन भागने का भी रास्ता नहीं उसको मिलता। फिर गाड़ी आती है उसको हॉस्पिटल ले जाने के लिए, लेकिन मक्खियाँ उसका जान नहीं छोड़ती। फिर गाड़ी में उसको डाला जाता है और हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है, जहाँ पर उसका इलाज होता है। बाद में बिल्ली अच्छी हो